ये ओप्लस मॉडल का आरओ है ब्लू स्टार का। इसमें बीप की साउंड की प्रॉब्लम आ रहा था, तो हमने जब साइट पे जाकर देखा तो इसमें आप देख सकते हैं जो यूवी चैम्बर लगा है बीच में, ये यूवी चैम्बर, यूवी लैंप। इसके अंदर एक 6 इंच का ये रॉड होता है जो आप देख रहे हैं ऊपर स्क्रीन पे, ब्लैक हो गया है, जल चुका है। इसके वजह से ये वॉइस आती है। इसके जलने के दो ही कारण, या तो फिर आप इसको वोल्टेज ज़्यादा मिल रहा है, या फिर इसके जो वायर दो ऊपर से आए हैं, एक चोक लगा रहता है, और चोक की वजह से इसमें प्रॉब्लम अगर वो होगा, अगर वो चोक में प्रॉब्लम होगी तो इसको बार बार ये जलाएगा। तो आप लोग चोक को चेक कर लें अच्छी तरीके से। चेक करने के बाद ही इसमें यूवी लैंप डालें, नहीं तो फिर जलता रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें।